दोस्तों आज हम आपको खांसी से बचने के लिए कुछ घरेलू उपाय बताएंगे जिनको कि हमने खुद आजमाया है। दोस्तों खांसी एक ऐसी चीज़ है कि जब उठती है ना तो खुद को तो परेशान करती है, लेकिन आसपास जो हमारे लोग होते हैं वो भी इतना परेशान हो जाते हैं कि खांसी कैसे रुकेगी, या वो बंदा कितना ज़्यादा परेशान हो रहा है खांस खांस कर, तुरंत उसको राहत मिलनी चाहिए। तो हम जो आज आपको उपाय बताएंगे उससे आपको खांसी से तुरंत राहत मिलेगी, और साथ में वो अगर इन उपायों को आप लगातार करते रहेंगे तो आपकी खांसी 2 या 3 दिन में जल्दी से ठीक हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं ये सब उपाय। तो यहाँ पर जो हम सबसे पहला उपाय बता रहे हैं ये बनेगा लहसुन से। लहसुन के गुण तो आप लोग सब जानते ही हैं दोस्तों, मतलब गुणों की खान होता है लहसुन। एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट, शरीर की इम्यूनिटी को कमाल की कर देता है और सर्दी जुकाम में, खांसी में बहुत फ़ायदा करता है। तो यहाँ पर हम लहसुन को भून कर तैयार करेंगे। देखिए आप चाहें तो एक पूरा लहसुन लेकर इस तरह गैस पर रख लें और इसको भून लें, लेकिन मैं यहाँ पर उसको अलग अलग खोल कर एक एक कली निकाल कर भूनूंगी, तो वो जल्दी भी भून जाता है और अच्छे से चारों तरफ से भून जाता है ठीक से। अगर वैसे करते हैं ना तो अंदर की कलियाँ थोड़ी थोड़ी कच्ची रह जाती हैं। लोग खा तो लेते हैं, लेकिन जिनको लहसुन खाने की आदत नहीं होती है उनको बहुत तीखा लगता है वो। ये देखिए जो पूरी तलने वाला मेरा छन्ना है, मैं इसको यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से। बस इसको हिलाते हिलाते हम चारों तरफ से सब कलियों को भून लेंगे। और बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है, लेकिन इतना काला हो जाए जैसे हम लोग बैगन भूनते हैं कि अंदर तक पूरी आँच पहुँचनी चाहिए। इस तरीके से हम इसको भून कर तैयार कर लेंगे। बस अब जो ऊपर का छिलका था ये तो पूरा जल गया है, इसको हम हटा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए सब कलियों को हम इस तरीके से छील कर रख लेंगे। अब हमें क्या करना है कि ये देखिए इस तरह से मैंने सब तैयार कर लिए। अब क्या करना है कि यहाँ पर हम साथ में लेंगे थोड़ा सा काला नमक। और दोस्तों काला नमक भी खांसी में, कफ को निकालने में बहुत फ़ायदा करता है। तो हम जरा सा काला नमक के साथ इसको खा लेंगे, या फिर हम इसको खोल कर भी इसमें अंदर लगा लेंगे नमक। तो क्या होगा कि अच्छे से नमक एब्जॉर्ब हो जाएगा अच्छे से इसमें, और इसको हम करके रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए। वैसे तो कोशिश करें कि इसको गरम ही गरम खा लें, लेकिन आप भून के इसको दिन में अगर 2 बार भी खाना चाहें तो तैयार करके रख सकते हैं। 2 बार में इसको 2-3 कली, एक बार सुबह खा ली, एक बार शाम को खा ली। एक बार सुबह खाली पेट और शाम को भी खाली पेट किसी भी समय इसको खा लीजिए। तो चलिए अब देखते हैं दूसरा उपाय। इसको हम करेंगे अदरक के साथ। तो यहाँ पर मैंने अदरक को छील कर, धोकर अच्छे से तैयार करके और इस तरीके से पतली पतली टाइप से इसकी काट ली है। अब हमें इसको भी उसी तरह भूनना है, लेकिन यहाँ पर हमें इसको अदरक को काला नहीं करना है। हल्का सा अदरक को बस गरम करना है, समझ लीजिए हल्का सा गरम हो जाए हमारा अदरक, बस इतना ही हमें इसको भूनना है। अच्छा अब यहाँ पर जो हमारा काला नमक बचा हुआ था उसमें हम थोड़ी सी हल्दी और मिला लेंगे। देखिए इस तरीके से। और जो हमने अदरक भून के रखा है ना, इसको अदरक को बस इस तरह से इसे गरम गरम हल्दी में दोनों तरफ से लपेट कर और जल्दी से खा लेंगे। उस समय काम करेगा जब हमें बहुत ज़्यादा तेज खांसी उठ रही लगातार, तो इसको लेकर और मुंह में डाल लेंगे तुरंत। इसको हमें दोस्तों तैयार करके रखना नहीं होता है, ये तो मैंने यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए आपको दिखाया है। ये एक्चुअल में है ट्रीटमेंट वही जब हमें लगातार खांसी उठ रही है और हम चाह रहे हैं कि हमारी खांसी रुक जाए किसी तरह, तो उस समय हम इस अदरक को चूसते रहेंगे। वैसे ये खांसी के समय बहुत लाभ देती है। तो आइए अब हम तीसरा नुस्खा देखते हैं। ये भी बनेगा अदरक से ही, थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है इसका। और दोस्तों ये वाला जो नुस्खा है ना, ये तो जो एक लंबी चल रही होती है खांसी की, 2 महीने से खांसी हो रही है, बहुत ट्रीटमेंट कर लिया, ठीक नहीं हो रहा है, तब आप इस उपाय को करके देखिए, आपको बहुत बढ़िया
फ़ायदा करेगा ये। देखिए मैंने इस अदरक के छोटे छोटे से स्लाइस काट लिए हैं, इस तरीके से पतले पतले स्लाइस काट लिए हैं। अब क्या करना है, इसको देसी घी में हमें खूब अच्छे से सेकना है, तलना है, समझ लीजिए बढ़िया लाल होने तक। दोस्तों ये सब जितने भी मैंने यहाँ पर उपाय बताए हैं, कोई इधर उधर से पढ़कर या सुनकर नहीं बताए, ये सब वो उपाय हैं जो हमारे घर में हमेशा यूज़ होते हैं और हमेशा फ़ायदा करते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि हर एक की शरीर की अलग टेंडेंसी होती है, तो किसी को कोई उपाय असर करता है, किसी को कोई उपाय असर करता है। जैसे किसी को अदरक से नुकसान हो रहा है, खुश्की हो रही है, तो उसमें कुछ शहद मिलाकर ले ले, घी मिलाकर। ये वाला जो नुस्खा ये सूखी खांसी में बहुत फ़ायदा करता है, क्योंकि इसमें घी है, घी से तरावट आ जाती है। और अदरक के गुण तो आप सब जानते ही हैं, अदरक तो होती ही है कमाल की चीज़ सर्दी जुकाम के लिए, खांसी के लिए। ये देखिए बस ये अदरक हमारी तैयार हो गई है। अब इस पर भी हमें हल्का सा काला नमक लगाना है। ये देखिए इसी काला नमक लगा के तैयार हो गया खाने के लिए। इसको भी हम सुबह शाम अगर 3 दिन 4 दिन लेते हैं लगातार, तो इसमें अमेजिंग फ़ायदा आपको दिखाई देगा खांसी में। तो चलिए अब हम लास्ट उपाय और दिखा देते हैं आपको। ये भी बहुत फटाफट बनने वाले दोस्तों ये नुस्खे हैं। मैंने आधा कप पानी लिया और उसमें थोड़ी सी अदरक कस के डाल दी है। यहाँ पे कोई काढ़ा नहीं बनाना है हमें। और यहाँ पर ही मैंने लिया है गरम मसाला। आप वैसे भी कुटा हुआ ले सकते हैं, दालचीनी, काले मिर्च और लौंग, सौंठ, ये सब। मैंने इकट्ठा गरम मसाला लिया है यहाँ पर, और यहाँ पर डाल दिया 1/4 चम्मच काला नमक। बस इसको हम 1-2 मिनट पकाएंगे और इसको हम छान लेंगे। 3 मिनट लगभग मैंने इसको पकाया है। दोस्तों ये इतना बढ़िया उपाय है, जिस समय ये भी उसी समय काम आता है कि जब खांसी बहुत उठ रही लगातार, तो गरम गरम सिप करने में बहुत अच्छा लगता है और ये टेस्टी भी बहुत लगता है। ये तो देखिए हमारे चारों ये नुस्खे तैयार हो गए हैं। आप इसमें से कोई भी उपाय करके देखिएगा। अच्छा, ये अदरक जो है, जो भुनी हुई अदरक थी, इसको अगर ऐसे बच्चों के लिए आपको देना है तो इसको आप भुनी हुई अदरक को पीस लीजिए, थोड़ा सा कूट लीजिए और इसका जूस निकाल के शहद मिला के दे दीजिए, अगर बच्चे ले रहे हैं तो। और इसकी भी 1-2 चम्मच बच्चों के लिए तो नहीं, क्योंकि ये तीखा होता है, इसको बड़े लोग ही लेंगे। बच्चों के लिए अगर डालना है तो इसकी क्वांटिटी आप अदरक की और गरम मसाले की दोनों की कम करके दे सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है और आप ऐसी और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल रसोई ननंद भाभी की को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।